एक छोटा सा लड़का था, नाम था गुड्डू। उसे आसमान में उड़ने का बहुत शौक था। एक दिन उसे एक छोटा हेलीकॉप्टर मिला, खिलौना नहीं, असली। गुड्डू बोला, आज मैं पायलट बनूंगा। वो हेलीकॉप्टर में बैठा, बटन दबाया और उड़ चला ऊपर नीले आसमान में। लेकिन उड़ते उड़ते अचानक धप, हेलीकॉप्टर एक आम के पेड़ पर अटक गया। नीचे से आई उसकी दोस्त मीठी गिलहरी और मुनिया चिड़िया और बोली, गुड्डू डर मत, हम मदद करेंगे। मुनिया ने रस्सी लटकाई, गिलहरी ने पेड़ हिलाया और झपाक, हेलीकॉप्टर नीचे उतर आया और गुड्डू फिर से हंसते हंसते